नमस्कार साथियों, आज हम आपके लिए लेके आए इंको कंपनी का कॉर्डलेस वैक्यूम प्लस ब्लोअर। बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, कॉम्पैक्ट मॉडल है और कॉर्डलेस वाला है, जिसको आप कहीं भी ले जाके काम में ले सकते हो। इसको आपको चेक करके बताता हूँ इसका प्रेशर कितना रहता है। छोटा मॉडल है, बहुत ही बढ़िया प्रेशर है इसका। आइए देखिए, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है इसका। ब्लोअर भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है और दोनों ही कॉर्डलेस है।